यह जो है देखने में कितना सुंदर है। इसका सब्जी बनता है और यदि आदमी कोई इसको घर ले आते हैं बहुत चाव से इसको बना करके खाते हैं, कारण यह महंगा होता है। और हाट में भी जब यह बिक्री करने के लिए आते हैं तो कोई जंगली में जो तैयार किए हैं, जंगल झाड़ में जो इसको चुन चुन करके लाए हैं, वह थोड़ा से लाते हैं। 1 किलो 2 किलो 4 किलो ही ला पाते हैं। यानी इसका नाम है जंगली करेली। इसको कंटोला भी कहते हैं। यह है पहाड़ में होने वाले यानी समतल मिट्टी में अधिक इसका उत्पादन नहीं हो पाता है। जंगल झाड़ कंदराव में जहाँ पथरीली मिट्टी है उस जगह में इसका फलन ज़्यादा हो रहा है। इसका खेती भी अब आदमी करना शुरू कर दिए हैं, कारण कि इसका रेट बहुत ज़्यादा है और बिक्री भी ठीक है, सबसे महंगा बिकते हैं। इसीलिए यदि कोई इसको लाते हैं तो बहुत आनंद से घर में बना करके खाते हैं। और इसका कारण यह भी है महंगा का, यह पाचन क्रिया मजबूत करते हैं। कहने का मतलब यदि किसी का पाचन क्रिया गड़बड़ है, कुछ आलू खाते हैं और कोई चीज़ खाते हैं, क्या होता है सही ढंग से पच नहीं पाता है। और इसका यदि सेवन कर ले तो ऐसा उसको समस्या पेट के अंदर नहीं आते हैं। कहने का मतलब पाचन क्रिया उसका ठीक हो पाता है। एवं इसके साथ साथ इसमें यह भी फायदा है, यदि किसी का शरीर कोई कारणवश फूल रहा है यानी मोटा हो रहा है, तो इसका यदि सेवन किया जाए तो उसका शरीर जो फूल रहे थे वह धीरे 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 कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। यानी फूलने वाला बीमारी से यह राहत दिलाता है। इसका सेवन करने से त्वचा में चमक आता है, त्वचा रोगों से बचाता है। तो जैसे किसी का देखिएगा खसरा हो जाता है, चमड़ी फट जाता है, दाग दाग होने लगता है, रुखड़ापन आने लगता है, वैसे आदमी को इसका सेवन करने से बहुत राहत दिलाता है। कहने का मतलब उसका शरीर के अंदर में जो विटामिन्स का कमी था वह इसके द्वारा पूर्ति होने लगता है। इसके बाद यदि किसी को गैस का बीमारी है, कोई सब्जी खाते हैं कुछ खाते हैं पेट फूलने लगता है, गैस बढ़ने लगता है, लेकिन यदि इस कंटोला का सब्जी बना करके वह अगर इसका खाए, इसका व्यवहार यदि वह करे तो ऐसा होने से वह रोकता है, यानी गैस होने नहीं देता है। तो यह बहुत काम का चीज़ है, इसका व्यवहार करना चाहिए। अब बात रहा अपच का। बहुत आदमी ऐसा है कुछ भी खाते हैं लेकिन पेट उसका गड़गड़ गड़गड़ करने लगता है, पेट फूलने लगता है, पाचन क्रिया सही से नहीं हो पाते हैं। तो क्या होता है, कुछ भी खाते हैं बहुत सोच समझ करके खाते हैं, लेकिन वैसे व्यक्ति यदि इसको ला करके कम तेल मसाला दे करके सब्जी बना करके यदि इसका वह व्यवहार करे यानी इसको यदि वह भोजन करे तो ऐसे समस्या आने नहीं देंगे। यानी पेट में जो अपच का शिकायत था वह धीरे धीरे यह दूर करना शुरू कर देते हैं। इसके बाद और इससे बहुत फायदा इसका व्यवहार करने से, जैसे मौसम परिवर्तन होता है, गर्मी था ठंड आ गया कि ठंड था गर्मी आ गए, क्या होता है शरीर में मौसम का प्रभाव होने लगता है। मौसम चेंज होने पर सर्दी खांसी जुकाम शुरू हो जाता है, बुखार शुरू हो जाते हैं। क्यों होता है, उसका शरीर में कोई विटामिन्स का कमी है तो वह होना शुरू हो जाता है। लेकिन सबको इस तरह नहीं होता। जिसका शरीर हिष्ट पुष्ट है, किसी तरह का उतना भयानक रोग नहीं है, या तो शरीर के अंदर सब तत्व मौजूद है, तो वह रोग नहीं हो पाते हैं। लेकिन ऐसे ऐसे भी आदमी है, बादल यदि आकाश में छा जाता है तो सर्दी खांसी शुरू हो जाता है, उनके लिए यह रामबाण काम करते हैं। यदि इसका व्यवहार समय समय पर करते रहे, या तो मौसमी फसल है
बरसात में ही होते हैं। तो इसका यदि व्यवहार किया जाए जंगली करेली का, तो उसके शरीर में ऐसे ऐसे तत्व उनको परिपूर्ण कर देंगे, भर देंगे, ताकि वह बीमारी आना बंद हो जाएगा। तो इसका व्यवहार कीजिए, इसको खाइए। यह महंगा है कुछ, लेकिन खरीद के आप खा सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारे विटामिन तत्व पाए जाते हैं, इसलिए इसका व्यवहार जरूर करना चाहिए। यदि हमारा वीडियो लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।